Students, till now we have covered general powers of a president under working of institution chapter. The name of the chapter is working of institution, and we have discussed till now functions of parliament. Then after that, general powers of president, and now fifth power, that is emergency powers. We have discussed till now legislative function of president. Then financial functions of president, electoral functions, then judicial functions, and now fifth power, that is emergency functions of president. Generally, when you will write emergency functions, that you have to write that president can use all his powers, chahe wo general powers hain, chahe emergency powers hain, on the advice of prime minister and council of minister of India. You will write this line. First of all, whenever you are starting any of president, you always will write that president can use all the powers on the advice of prime minister and council of ministers. Same with emergency powers also. And in which part or in which article these powers, emergency powers, have been written? These are different articles. First of all, you have to learn the articles, then you have to explain all the articles according to that. Okay, first is National Emergency. Here, National Emergency has been written in the Article 352. In our Constitution, Article 352 in our Constitution. Clear? Then after that, State Emergency. और स्टेट इमरजेंसी को बेटा प्रेसिडेंट रूल भी कहते हैं. प्रेसिडेंट रूल, ठीक है, ये है आर्टिकल 356. देन आफ्टर दैट वन मोर इमरजेंसी, दैट इज फाइनेंशियल इमरजेंसी. फाइनेंशियल इमरजेंसी आर्टिकल 360. So, according to these articles, first of all, you have to remember which emergency has been written in which article. National Emergency, Article 352. State Emergency or President Rule in Article 356. Financial Emergency in Article 360. Now, one by one, we will discuss in detail that how President can impose National Emergency, State Emergency or Financial. National emergency, president can impose national emergency on the whole country. National मतलब word जो है वो पूरी country के साथ related है, तो national emergency जो है पूरी country पे लगती है, whole country. State emergency नाम से पता लगता है, तो ये particular state, एक state या दो state में लगाई जा सकती है, in state. फाइनेंशियल इमरजेंसी जो होती है, फाइनेंशियल इमरजेंसी भी कंट्री पे लगती है, पूरी कंट्री पे, होल कंट्री. ठीक है, तो अब उसके अकॉर्डिंग हमने इसको याद रखा. ठीक है, सबसे पहले नेशनल इमरजेंसी अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 352, इट हैज बीन रिटन इन द कॉन्स्टिट्यूशन. अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 352, इफ प्रेजिडेंट मीन्स लाइक प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, दे एडवाइज द प्रेजिडेंट, कि वो प्रेजिडेंट को एडवाइज करते हैं दैट ड्यू टू एक्सटर्नल वॉर, एक्सटर्नल अटैक, यानी कि कोई कंट्री का अटैक हो सकता है, ठीक है, या फिर वॉर, या किसी भी अनफॉरसीन जो है, किसी भी मतलब सरकमस्टांसेस के कारण कंट्री की सेफ्टी और सिक्योरिटी जो है दैट इज इन डेंजर, है ना, तो इस कंडीशन में प्रेजिडेंट कैन इम्पोज नेशनल एमरजेंसी. प्रेजिडेंट एमरजेंसी लगा सकते हैं. ठीक है, तो ये अब तक क्या हमारी कंट्री में लगी है? यस, देन चाइना एंड पाकिस्तान अटैक, आपने वो पर्टिकुलर इयर्स, कुछ इयर्स याद रखने हैं,
ड्यूरिंग चाइना एंड पाकिस्तान अटैक। तो आपने याद रखना है कि चाइना अटैक हुआ था 1962, में हमारी कंट्री में नेशनल इमरजेंसी लगी थी, ठीक है। देन इसके बाद एक और ईयर याद रखना, 1971 पाकिस्तान अटैक, ठीक है। इन पर्टिकुलर ईयर्स में हमारी कंट्री में प्रेसिडेंट ने नेशनल इमरजेंसी लगाई थी, ठीक है। तो अगेन आई एम रिपीटिंग दैट अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 352 प्रेसिडेंट कैन इम्पोज नेशनल इमरजेंसी इफ देयर इज अ फियर ऑफ वॉर, एक्सटर्नल अटैक, किसी कंट्री के अटैक का डर होता है, एंड व्हेन द सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ऑफ द होल कंट्री इज इन डेंजर, जब पूरी कंट्री की सेफ्टी और सिक्योरिटी जो है वो खतरे में होती है, तो ऐसे में प्रेसिडेंट जो है दैट कैन इम्पोज नेशनल एमरजेंसी। एंड इट हैज बीन इम्पोज, फॉर एग्जाम्पल, इन 1962 में लगी थी ड्यूरिंग चाइना अटैक, एंड सेकेंड इज 1971 व्हेन पाकिस्तान अटैक ऑन इंडिया। क्या होता है जब नेशनल इमरजेंसी लगती है, हमारी कंट्री में जब नेशनल इमरजेंसी लगी थी, जिस टाइम पीरियड में इमरजेंसी लगती है उस टाइम पीरियड में क्या होता है, फंडामेंटल राइट्स ऑफ द सिटीजंस हैव बीन सस्पेंडेड। जब हमारी कंट्री में जब चाइना का अटैक था, पाकिस्तान का अटैक हुआ, उस टाइम पीरियड में हमारी कंट्री में लोगों के फंडामेंटल राइट्स क्या किया जाता है, सस्पेंड कर दिया जाता है। यानी कि जनरली हम कहते हैं ना कि हमें कोर्ट ने फंडामेंटल राइट्स दिए हैं, और अगर हमारे फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं या हमारे फंडामेंटल राइट्स हमें नहीं मिल रहे हैं, तो वी कैन जनरली गो टू कोर्ट, हम सुप्रीम कोर्ट सीधा जा सकते हैं, वी कैन डायरेक्टली अप्रोच टू सुप्रीम कोर्ट। बट एमरजेंसी के टाइम पीरियड में ऐसा नहीं होता। रीजन क्या, लाइक आपको सपोज फंडामेंटल राइट हमें दिया गया है, वी कैन मूव एनीवेयर, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन इज गिवन टू अस, ठीक है। वी कैन होल्ड, वी कैन मेक एसोसिएशंस, वी कैन होल्ड रैलीज, ठीक है। लेकिन जिस टाइम पीरियड में कंट्री की सेफ्टी और सिक्योरिटी की बात होती है, उस टाइम पीरियड में अगर आप ये कहो कि हाँ जी हम ये अपना राइट यूज करना चाहते हैं, वी वॉन्ट टू मी मूव एनीवेयर इन एनी पार्ट, दैट इज नॉट पॉसिबल। क्योंकि उस टाइम पीरियड में कंट्री में आर्मी या पुलिस की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी, उनकी ड्यूटीज या उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा होती है। बच्चे पार्शियल आपने जस्ट काइंड ऑफ पार्शियल जब आपने देखा होगा इमरजेंसी लॉकडाउन के टाइम में देखा होगा ना, कि लॉकडाउन के टाइम पीरियड में मतलब यू वर नॉट अलाउड टू कम आउट फ्रॉम योर होम्स, है ना, सिटी से बाहर नहीं जा सकते। तो ऐसा इसलिए किया गया ताकि कोविड 19 के टाइम पीरियड में जो गवर्नमेंट ने गाइडलाइंस दी है, रिस्ट्रिक्शन दी है, लगाई थी, उनको फॉलो किया जाए। तो ऐसा ही कुछ उस टाइम में होता है जिस टाइम पीरियड में कंट्री में एमरजेंसी लगती है, एंड एट दैट टाइम यू कॉन्ट क्लेम योर फंडामेंटल राइट्स, आप अपने फंडामेंटल राइट्स को क्लेम नहीं कर सकते। तो ऐसे में गवर्नमेंट को जो भी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के रिगार्डिंग जो पब्लिक प्लेसेस होते हैं वो बंद कर देते हैं, ठीक है, ताकि लोग वहाँ पे इकट्ठे ना हो, ठीक है। इकट्ठे ना हो तो कहीं ना कहीं जैसे हम कहते हैं कि कहीं जब सपोज कोई ब्लास्ट हो जाता है या कुछ प्रॉब्लम या वायलेंट एक्टिविटीज का डर जो होता है गवर्नमेंट को, इसीलिए गवर्नमेंट जो है उस टाइम पर में एमरजेंसी लगाती है ताकि लोगों को घर रखा जाए सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के लिए। और जो लोग अपने फंडामेंटल राइट्स जो है, जिनको लगता है कि फंडामेंटल राइट्स वायलेट हुए, उस टाइम पर वो क्लेम नहीं कर सकते, क्योंकि उस टाइम पर में फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड कर दिए जाते हैं। एंड होल डिसीजन मेकिंग पावर कम्स अंडर द प्रेसिडेंट, यानी कि पूरी कंट्री, यानी कि जितने भी सीएम हैं, गवर्नर्स हैं, या जितने भी स्टेट्स हैं, यूनियन टेरिटरीज हैं, दे ऑल विल फॉलो द ऑर्डर्स ऑफ प्रेसिडेंट एट दैट टाइम, बिकॉज प्रेसिडेंट इज अ सुप्रीम कमांडर ऑफ ऑल द फोर्सेज। आपको पता है कि प्रेसिडेंट के पास जो है वो पावर्स क्या है, वो तीनों जो फोर्सेज हैं, एयर, नेवी, ठीक है, एंड आर्मी, ही इज द थ्री कमांडर, सुप्रीम कमांडर ऑफ ऑल द फोर्सेज। एंड एट दैट टाइम ऑल द सीएम, गवर्नर्स, दे हैव टू फॉलो द रूल्स, सिविल कोड ऑफ प्रेसिडेंट, क्योंकि उस टाइम पर हमें कंट्री में एक कंबाइन, एक यूनिफॉर्म सिविल कोड या रूल्स एंड रेगुलेशंस की जरूरत होती है, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए हम ये कह सकते हैं कि हमारी कंट्री में नेशनल एमरजेंसी लगाने की जो पावर है, पावर का मतलब होता है अल्टीमेटली सिग्नेचर, अल्टीमेटली डिसीजन कौन लेता है, प्रेसिडेंट, नो डाउट ऑन द एडवाइस ऑफ प्राइम मिनिस्टर एंड काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। इसके बाद सेकंड है स्टेट एमरजेंसी, स्टेट एमरजेंसी और प्रेसिडेंट ड्यू। स्टेट एमरजेंसी आर्टिकल 356, आर्टिकल 356 जो है हमारी कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन में, इट हैज बीन रिटन दैट प्रेसिडेंट कैन इम्पोज
स्टेट इमरजेंसी, लेकिन प्रेसिडेंट कब स्टेट इमरजेंसी लगा सकता है, किस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में प्रेसिडेंट स्टेट किसी भी पर्टिकुलर स्टेट में एमरजेंसी लगा सकते हैं, सपोज पंजाब एंड जम्मू एंड कश्मीर, दो स्टेट्स के एग्जांपल ले सकते हो कि पंजाब और जम्मू एंड कश्मीर में जो है वो स्टेट एमरजेंसी कई बार लगाई गई है, ठीक है। कई बार जो है वो गवर्नर, लाइक गवर्नर को ये लगता है कि जो गवर्नमेंट है दैट इज नॉट वर्किंग अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन, एट दैट टाइम गवर्नर अगर लिख कर रिटर्न में प्रेजिडेंट को ये देता है दैट द गवर्नमेंट ऑफ पर्टिकुलर स्टेट इज नॉट वर्किंग अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन, then at that time president can declare state emergency on that particular state. वो सिर्फ एक ही state में लगी, ठीक है, और इसको president rule भी कहते हैं। जिस time period में state में emergency लगा दी जाती है उस time period में क्या होता है, state में emergency लगा देना same fundamental rights जो है लोगों के suspend कर दिए जाते हैं उस particular state में सिर्फ। second thing क्या होगा, कई बार क्या होता है अगर government work नहीं कर रही है तो president क्या करते हैं, सीएम यानी कि उनकी जो विधानसभा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली होती है उसको डिसॉल्व कर दिया जाता है, प्राइम सीएम यानी कि चीफ मिनिस्टर की जो पोस्ट होती है वो खत्म हो जाती है, ठीक है, और उसके बाद उस पर्टिकुलर स्टेट पे रूल किसका होता है, गवर्नर, गवर्नर गवर्नर विल रूल द स्टेट। कहने को तो प्रेजिडेंट रूल कहते हैं लेकिन डायरेक्टली कंट्रोल फिर कौन करता है, गवर्नर, और गवर्नर सारी रिपोर्टिंग यानी कि स्टेट के बारे में जो भी रिपोर्टिंग होती है वो किनको देते हैं, प्रेजिडेंट। At that time, state comes directly under the control of president. Indirectly, president, लेकिन directly उसको कौन control करते हैं, governor. और governor सारी जो भी उस particular state की जो भी report है या जो भी condition है वो सारी time to time किसको बताते हैं, president. ठीक है, once again, state emergency जो है that is imposed in particular state, किसी एक state या दो state में लगाई जा सकती है। क्या होता है, suppose किसी पर्टिकुलर स्टेट में टेररिस्ट अटैक, वायलेंट एक्टिविटीज, और इफ स्टेट गवर्नमेंट इज नॉट वर्किंग अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन देन गवर्नर इन रिटर्न यानी कि जो गवर्नर होते हैं वो रिटर्न में प्रेसिडेंट जो है वो उनको ये लिख कर देते हैं कि दैट स्टेट इज नॉट वर्किंग अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन, देन एट दैट टाइम प्रेसिडेंट कैन डिक्लेयर स्टेट एमरजेंसी और प्रेसिडेंट रूल इन दैट पर्टिकुलर स्टेट। ड्यूरिंग दिस टाइम इफ लोकसभा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली इज डिसॉल्व, द पोस्ट ऑफ सीएम जो सीएम की पोस्ट होती है, ठीक है, वो खत्म हो जाती है एंड द स्टेट कम्स डायरेक्टली अंडर द कंट्रोल ऑफ गवर्नर, स्टेट को गवर्नर कंट्रोल करते हैं और स्टेट के ऊपर प्रेजिडेंट रूल लगना मतलब गवर्नर सारी रिपोर्टिंग जो है स्टेट की सारी कंडीशंस जो भी स्टेट की कंडीशन होती है उसकी टाइम टू टाइम रिपोर्ट किसको देते हैं, प्रेजिडेंट, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, प्रेजिडेंट रूल। पंजाब में, जम्मू एंड कश्मीर में बहुत बार स्टेट एमरजेंसी लग चुकी है, ठीक है, तो ये है स्टेट एमरजेंसी आर्टिकल 356, दैट इज द पावर ऑफ प्रेसिडेंट। थर्ड इज फाइनेंशियल एमरजेंसी आर्टिकल 360। हमारी कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 360 जो है वो प्रेसिडेंट को क्या पावर देता है, टू डिक्लेयर फाइनेंशियल एमरजेंसी। नाम से पता लगता है फाइनेंशियल एमरजेंसी का मतलब क्या होता है, फाइनेंस, व्हेन द फाइनेंस ऑफ द कंट्री is in danger. How? If the rupee value of our country goes down, कई बार क्या हो सकता है, suppose हमारी country की rupee value वो foreign sector या international market में बहुत ज़्यादा down हो जाए, तो automatically क्या होगा, फिर financial crisis होंगे, ठीक है, और suppose हमारी country की rupee value इतनी down हो जाती है कि international market में हमारी country की जो है वो जब हम compare करते हैं या convert करते हैं rupee को dollar के साथ तो हमारी जो करेंसी है उसका रेट जो है वो बहुत डाउन हो जाए, तो ऐसे में डॉलर बहुत कॉस्टली हो जाएंगे हमारे लिए। उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में हमारी कंट्री में बिजनेस एक्टिविटी सफ़र करेंगी, ठीक है, और डेवलपमेंट जो है या फाइनेंस जो है वो सफ़र करेगी, तो लोग जो है ऑटोमेटिकली जिनके पास मतलब मनी है, ठीक है, उनकी रुपी वैल्यू डाउन हो जाएगी तो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में। और कई बार क्या होता है गवर्नमेंट के पास मनी नहीं होती, गवर्नमेंट के पास डेवलपमेंट के लिए मनी नहीं है, सैलरीज देने के लिए मनी नहीं है, ठीक है, एमरजेंसी क्राइसिस आ गए हैं, ठीक है, फाइनेंशियल क्राइसिस आ गए हैं, तो इस पर्टिकुलर टाइम पे के लिए गवर्नमेंट या प्रेसिडेंट जो है वो फाइनेंशियल एमरजेंसी लगा सकते हैं अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 360। ऐसे में क्या होता है, फिर कुछ देर के लिए जितने भी जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं उनकी सैलरीज को कुछ देर के लिए रोक लिया जाता है, सैलरीज को रोक लिया जाता है, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट के पास मनी नहीं देने के लिए, तो जब गवर्नमेंट के पास मनी होगी तब वो सैलरीज देंगे, है ना,
या फिर जितने भी जो लोग हैं उनको इन्वेस्टमेंट के लिए या जो भी डेवलपमेंट गवर्नमेंट ने करना होता है, प्रोजेक्ट्स पे जो भी खर्चा करना होता है, गवर्नमेंट उसको रोक लेती है, ठीक है। और जितने भी पब्लिक फैसिलिटीज हैं, जो भी गवर्नमेंट पब्लिक फैसिलिटीज जो भी उसके ऊपर खर्च किया जाता है, उसको भी गवर्नमेंट जो है वो रोक सकती है। तो फाइनेंशियल इमरजेंसी का मतलब होता है कि प्रेसिडेंट फाइनेंशियल इमरजेंसी तभी डिक्लेयर कर सकती है जब उनको लगता है कि कंट्री का फाइनेंस जो है वो दैट इज नॉट प्रॉपर, क्राइसिस है, ठीक है। रुपी वैल्यू डाउन हो चुकी है, हमारी कंट्री की रुपी वैल्यू इंटरनेशनल मार्केट में बहुत डाउन हो गई है, तो ऐसे में गवर्नमेंट कुछ देर के लिए लोगों की सैलरीज को रोक सकती है, ठीक है। लोगों को खर्चा या कहते हैं एक्सपेंडिचर करने के लिए रोका जा सकता है ताकि मनी सर्कुलेशन कम हो, मनी के सर्कुलेशन को कम किया जाए। तो ऐसे में प्रेसिडेंट जो है वो फाइनेंशियल इमरजेंसी लगा सकते हैं आर्टिकल 360 के अंडर। तो ये हैं प्रेसिडेंट की इमरजेंसी पावर्स, ठीक है। तो हमने कंप्लीट प्रेसिडेंट की पावर्स की हैं, जनरल पावर्स प्लस इमरजेंसी पावर्स। जनरल पावर्स जो होती हैं लेजिस्लेटिव फंक्शंस, फाइनेंशियल, इलेक्टोरल एंड जुडिशियल फंक्शन। इसके बाद हमने किए हैं इमरजेंसी पावर्स। इमरजेंसी पावर्स में आप पहले आर्टिकल याद रखो, आर्टिकल 352, आर्टिकल 356, आर्टिकल 360, और उनके अकॉर्डिंग आपने आर्टिकल्स के अकॉर्डिंग जो है वो आपने लर्न करना है कि किस आर्टिकल के अकॉर्डिंग प्रेसिडेंट कौन सी जो है वो इमरजेंसी लगा सकते हैं। नेशनल इमरजेंसी पूरी कंट्री पे लगती है, कंट्री पे किसी अटैक का डर होता है, ठीक है। देन स्टेट इमरजेंसी कब लगती है, स्टेट इमरजेंसी किसी पर्टिकुलर एक स्टेट में या दो स्टेट में लग सकती है, जब किसी पर्टिकुलर स्टेट में कोई टेररिस्ट अटैक या गवर्नमेंट कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग वर्क नहीं कर रही या उस पर्टिकुलर स्टेट में सेफ्टी एंड सिक्योरिटी जो है उसकी बहुत ज्यादा जरूरत है। देन फाइनेंशियल इमरजेंसी मीन्स फाइनेंस, व्हेन द कंट्रीज फाइनेंस इज नॉट सेफ या रुपी वैल्यू गोज डाउन, या फिर थर्ड इज गवर्नमेंट इज फेसिंग फाइनेंशियल क्राइसिस, गवर्नमेंट के पास मनी नहीं है, तो एट दैट टाइम लोगों की सैलरीज को रोका जा सकता है, फाइनेंस को कंट्रोल किया जा सकता है, एक्सपेंडिचर को कंट्रोल किया जा सकता है ताकि मनी सर्कुलेशन इकोनॉमी में कम, ठीक है। दीज वर द इमरजेंसी पावर्स ऑफ द प्रेसिडेंट, क्लियर। तो आफ्टर दैट दैट आई हैव डिस्कस द लेजिस्लेचर। वर्किंग ऑफ इंस्टीट्यूशन में हमने किए थे 3 ऑर्गन्स, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियल, क्लियर। लेजिस्लेचर मेकिंग लॉ, एग्जीक्यूटिव इम्प्लीमेंटिंग द लॉज, एंड जुडिशियल इज interpret and to punish those who break laws. So we have completed first part, that is legislature. Now we will complete second part, that is executive. Executive consists of prime minister and council of minister. ठीक है, second part जो है that is executive. When we talk about executive, it means those who implement the laws, prime minister, council of minister, and ek aur term hum isme padhte hain, परमानेंट एग्जीक्यूटिव एंड पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव। ये हमने टर्म्स पढ़नी है एग्जीक्यूटिव। फर्स्ट ऑफ ऑल फंक्शंस ऑफ प्राइम मिनिस्टर, पावर्स एंड फंक्शंस ऑफ प्राइम मिनिस्टर, देन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, then what do you mean by permanent executive and what do you mean by political executive, clear। to ye term jo hai wo definitions काफी small hai, to hum pehle ye discuss kar lete hain permanent executive aur political executive kya hote hain। permanent executives hote hain IAS officers, political executives hote hain ministers। इनडायरेक्टली डिफ्रेंशिएट बिटवीन आईएएस ऑफिसर्स एंड मिनिस्टर्स, इनमें फर्क क्या होता है, दोनों ही एग्जीक्यूटिव होते हैं, दोनों ही इम्प्लीमेंट करते हैं, यानी कि लेजिस्लेचर पार्लियामेंट जो लॉ पास करती है ये उनको इम्प्लीमेंट करते हैं अपने अपने डिपार्टमेंट्स। अब सपोज आईएएस ऑफिसर परमानेंट एग्जीक्यूटिव, हम बात करते हैं एजुकेशन, सपोज एजुकेशन,
हमारी कंट्री का एजुकेशन डिपार्टमेंट है, ठीक है। एजुकेशन डिपार्टमेंट जो है, एजुकेशन डिपार्टमेंट में जितने भी आईएएस ऑफिसर्स हैं, ठीक है, उनको कहा जाता है परमानेंट एग्जीक्यूटिव, और जो मिनिस्टर है, एजुकेशन मिनिस्टर, वो है पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव, ठीक है। तो अब डिफरेंस जो है वो क्या है कि आईएएस ऑफिसर जो होते हैं इनकी टर्म होती है फिक्स, लेकिन जो मिनिस्टर्स होते हैं इनकी टर्म कितनी होती है? 5 years। क्लियर? तो इसका मतलब क्या है कि एक आईएएस ऑफिसर अपने रिटायरमेंट एज तक पता नहीं कितने मिनिस्टर्स के अंडर काम कर चुके होते हैं, ठीक है। मिनिस्टर्स विल कीप ऑन चेंजिंग आफ्टर 5 years, लेकिन आईएएस ऑफिसर चेंज नहीं होते। क्लियर? आईएएस ऑफिसर्स की जो टर्म होती है वो फिक्स होती है। फिक्स का मतलब क्या होता है? टिल रिटायरमेंट, जब तक उनकी रिटायरमेंट नहीं होती है तब तक वो अपनी पोस्ट पे बने रहते हैं, ठीक है। इसके बाद आईएएस ऑफिसर्स जो होते हैं इनको प्रॉपर जो है वो टेस्ट, आईएएस टेस्ट और इंटरव्यू एग्जाम पास करना पड़ता है, इंटरव्यू पास करनी पड़ती है। इंटरव्यू के रिजल्ट के अकॉर्डिंग जो है वो इनकी अपॉइंटमेंट होती है। लेकिन पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स ये कैसे अपॉइंट होते हैं? थ्रू इलेक्शंस, लोग इनको वोटिंग करते हैं, इलेक्शंस थ्रू वोटिंग। क्लियर? परमानेंट जो एग्जीक्यूटिव होते हैं इनके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए, दे आर वेरी इंटेलिजेंट, उनके लिए प्रॉपर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो स्टैंडर्ड मेंटेन किया जाता है आईएएस एग्जाम के लिए वो उनको क्लियर करना पड़ता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है? इनके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है वो जरूरी है, बट देयर इज नो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एज सच रिक्वायर्ड, नो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एज सच रिक्वायर्ड टू बिकम मिनिस्टर। जैसे एमपी बनने के लिए, को मिनिस्टर बनने के लिए कोई ऐसे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन नहीं। इट डजंट मीन कि जो हेल्थ मिनिस्टर है वो एमबीबीएस होना चाहिए, लेकिन जो हेल्थ डिपार्टमेंट में काम करते हैं आईएएस ऑफिसर्स, उनको उनकी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। वो तभी पॉलिसीज बनाएंगे ना जब उनको अपनी अपनी फील्ड की नॉलेज होगी। क्लियर? तो ये जो है, अच्छा, देन आईएएस ऑफिसर्स जो है दे आर नॉट आंसरेबल, क्योंकि उनको लोगों ने इलेक्ट नहीं किया है, दे आर नॉट आंसरेबल। They are not answerable. What ministers? They are answerable. MPs? They are answerable. Answerable का मतलब क्या होता? ये जो भी करते हैं, जो भी policies बना, मतलब जो हैं, इनको satisfy करना पड़ता है लोगों को भी और opposition को भी, because opposition ministers they will opposition जो एमपीज होते हैं दे विल कीप ऑन आस्किंग क्वेश्चन, ठीक है। एक एजुकेशन मिनिस्टर को पूछा जाएगा कि हाँ जी आप ये बताइए कि कंट्री में एजुकेशन का क्या स्टैंडर्ड है, ठीक है। तो इस तरह की जो क्वेश्चनिंग जो आंसर होता है वो इनको देना पड़ता है, आईएएस ऑफिसर्स को नहीं देना पड़ता। एंड हम लोग मिनिस्टर्स को ज्यादा जानते हैं, हम लोग आईएएस ऑफिसर्स को नहीं जानते, क्योंकि ये बिहाइंड द कर्टन काम करते हैं, ठीक है। फ्रंट लाइन पे कौन काम करते हैं? मिनिस्टर्स। लेकिन हमें उस डिपार्टमेंट में कितने आईएएस ऑफिसर्स काम करते हैं हमें उनके बारे में नॉलेज नहीं होती। क्लियर? तो अल्टीमेटली मेजर पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करना या उनका किस तरह से उनको इंप्लीमेंटेशन होती है, ये ब्रेन जो है वो किनका होता है? आईएएस ऑफिसर्स का। लेकिन अल्टीमेटली साइनिंग अथॉरिटी किनकी होती है? मिनिस्टर्स। क्लियर? तो ये मेन फर्क है परमानेंट एग्जीक्यूटिव एंड पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव। क्लियर? So first of all, if you have any doubt, then ask. Then we will discuss Prime Minister and Consular Ministers. Yes, raise your hand. अंजु बेटा, रेडियो, इफ एनी डाउट रिगार्डिंग फंक्शंस ऑफ प्रेसिडेंट, जनरल पावर्स, एमरजेंसी पावर्स और डिफरेंस बिटवीन परमानेंट एंड पॉलिटिकल इज नॉट क्लियर, देन अंजी रेज योर हैंड। अंशिया, अर्शदीप, दीपाली, ओके, हांजी धैर्य, यस बेटा, आस्क योर डाउट।
यस मैम, हाँ जी, मैम मेरा डाउट तो फाइनेंशियल इमरजेंसी में है फाइनेंशियल मैम। जैसे इमरजेंसी। आपने कहा, यस मैम, मैम जैसे आपने कहा कि फाइनेंशियल इमरजेंसी में जब इंडियन रुपीस की वैल्यू डाउन हो जाती है तो इस करके फाइनेंशियल इमरजेंसी लगाई जाती है। हाँ बट जी, आपने बताया कि उसमें मनी की सर्कुलेशन जैसे सैलरीज कट की जाती हैं, तो मैम कुछ उसे रुपीस की वैल्यू ऊपर कैसे जाती है? पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए क्या होता है कि गवर्नमेंट, अब क्या होता है कि जब लोग बहुत ज्यादा खर्च करते हैं, ठीक है, सपोज लोग अगर बहुत ज्यादा खर्च करेंगे तो कुछ देर के लिए क्या होता है, गवर्नमेंट जो है वो कुछ प्लान करती है, कुछ पॉलिसीज बनाती है ताकि किस तरह से इंटरनेशनल मार्केट में अपनी रुपी वैल्यू की जो कन्वर्टेबिलिटी है उसको बराबर किया जाए, ठीक है। तो रुपी वैल्यू डाउन होना, इसका रीजन क्या होता है, किसी पर्टिकुलर कंट्री की फाइनेंशियल जो इम्पोर्टेंस है वो वर्ल्ड में कम होती जाती है, ठीक है। आज के टाइम पर में अगर आप ये कहो कि हाँ जी सपोज आप यूएस और यूके करेंसी को ज्यादा फॉलो करोगे या पाकिस्तान करेंसी को, तो ये डिपेंड करता है कि उस कंट्री की इंटरनेशनल मार्केट में इम्पोर्टेंस क्या है। फॉर द टाइम बीइंग कंट्री क्या करती है, अपनी मॉनिटरी रिलेशंस बनाते हैं दूसरी कंट्रीज के साथ, लाइक यूएसए के साथ, चाइना के साथ, रशिया, किसी और कंट्री के साथ। और मॉनिटरी रिलेशंस में क्या होता है, कई बार ये यूएनओ से हेल्प भी लेते हैं, फाइनेंस यानी फाइनेंशियल हेल्प ली जाती है, ठीक है। ये कई बार क्या होता है, कंट्री के पास मनी नहीं है, ठीक है, डेवलपमेंट चार्जेस के लिए, तो कंट्री के पास लोन भी लेती है, ठीक है, फॉरेन सेक्टर से लोन लिया जाता है, या कई बार फॉरेन इन्वेस्टमेंट यानी कि फॉरेन सेक्टर से इन्वेस्टमेंट अपनी कंट्री में बुलाई जाती है ताकि फॉरनर्स हमारी कंट्री में आकर इन्वेस्ट करें। फॉरनर्स इन्वेस्ट करेंगे, यहाँ पर आकर इन्वेस्ट करेंगे, तो धीरे धीरे क्या होता है, कंट्री की इम्पोर्टेंस, कंट्री के जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो धीरे धीरे इम्प्रूव होना शुरू हो जाती है, ठीक है। और कई बार तो किसी किसी कंट्री को तो कई बार अपनी करेंसी ही चेंज करनी पड़ती है, कई बार जब उनको ये लगता है कि इनकी करेंसी की वैल्यू इतनी डाउन हो गई है तो उनको करेंसी भी चेंज करनी पड़ती है। कई बार लोगों को फिर करेंसी, कई कंट्रीज क्या करते हैं, करेंसी चेंज कर लेते हैं। तो वैसे आज तक हमारी कंट्री में ऐसा नहीं हुआ कि हमारी रुपी वैल्यू इतनी डाउन हो गई, तो आज तक हमारी कंट्री में कभी भी पूरी कंट्री में फाइनेंशियल इमरजेंसी नहीं लगी। ये सिर्फ एक तरह से प्रोविजन की गई है कि सपोज अगर ऐसा होता है तो प्रेसिडेंट कुछ स्टेप्स ले सकते हैं ताकि कंट्री में मनी सर्कुलेशन को कुछ देर के लिए रोका जा सके, क्योंकि लोग पैसा खर्च करने से हटते नहीं, लेकिन अगर फाइनेंशियल इमरजेंसी लगाई जाएगी तो क्या होगा, कुछ देर के लिए लोगों को रोका जाएगा कि वो मनी को खर्च ना करें, जो उनके पास पैसा है उसको संभाल के रखे। गवर्नमेंट के पास प्रॉपर मनी नहीं होता और इसके लिए गवर्नमेंट को फिर क्या करना पड़ता है, फॉरेन सेक्टर से लोन भी लेना पड़ता है और फॉरेन सेक्टर को कंट्री में इनवाइट करना पड़ता है इन्वेस्टमेंट्स के लिए। इज इट राइट, क्लियर? धैर्य, रेज योर हैंड। हाँ जी, धैर्य बेटा, रेज योर हैंड बेटा, इफ इट इज क्लियर टू यू रेज योर हैंड। हाँ जी बेटा, कीप ए माइक ऑन, कीप ए माइक यस ऑन मैम, बेटा। इज इट आई एम क्लियर? क्लियर। एनी अदर यस डाउट? मैम, नो, थैंक यू। नो, ओके, थैंक यू, ओके चैतन्य। हाँ जी, आस्क योर डाउट, कीप ए माइक ऑन बेटा। मैम मैम, मेरी ना क्लास बार बार रिकनेक्टिंग आ रही थी, तो मेरे को एक बार एग्जीक्यूटिव फिर से बता दो। एग्जीक्यूटिव, एनी अदर डाउट बेटा? एग्जीक्यूटिव, देर आर थ्री ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी। लेजिस्लेचर वी हैव कंप्लीटेड, इसमें हमने क्या किया है, मेन फंक्शंस ऑफ पार्लियामेंट एंड फंक्शंस ऑफ प्रेसिडेंट, ठीक है। नाउ सेकंड पार्ट जो है दैट इज एग्जीक्यूटिव, इसमें हमने किया प्राइम मिनिस्टर, काउंसिलर मिनिस्टर, और अभी मैंने डिस्कस किया बच्चे आपके साथ डिफरेंस बिटवीन परमानेंट एग्जीक्यूटिव एंड पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव। पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव मतलब होते हैं मिनिस्टर्स, पॉलिटिकल परमानेंट होते हैं, नाम से पता लगता है परमानेंट एग्जीक्यूटिव कौन होते हैं, आईएएस ऑफिसर्स। पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स कीप ऑन चेंजिंग, देयर टर्म इज ओनली 5 इयर्स, 5 इयर्स के बाद मिनिस्टर चेंज हो जाते हैं, लेकिन परमानेंट एग्जीक्यूटिव जो है उनका टर्म क्या होता है, फिक्स होता है टिल द रिटायरमेंट एज दे होल्ड देयर ऑफिस, ठीक है। पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव आर आंसरेबल टू द पीपल क्योंकि उनको वोट्स के द्वारा लोग चुनते हैं, बट परमानेंट एग्जीक्यूटिव को हम नहीं जानते बिकॉज दे हैव टू पास अ टेस्ट, आईएएस टेस्ट एग्जाम क्लियर करते हैं, इंटरव्यू होती है, और प्रॉपर दे आर वेरी इंटेलिजेंट, ठीक है। वो अपने अपनी फील्ड के इंटेलिजेंट, बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, अपने फील्ड के मास्टर्स होते हैं, तो उनको अपने सब्जेक्ट या अपने डिपार्टमेंट की प्रॉपर जो है नॉलेज होती है।
पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव जो है ठीक है उनका जो है वो पर्टिकुलर जिसम कहते हैं कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एज सच रिक्वायर्ड नहीं होती, लेकिन आईएएस ऑफिसर जो है उनके लिए एज सच एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड होती है बिकॉज दे हैव टू फ्रेम द इम्पॉर्टेंट पॉलिसीज ऑफ देयर डिपार्टमेंट. क्लियर? सो दिस इज द मेन डिफरेंस बिटवीन परमानेंट एग्जीक्यूटिव एंड पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव. इज इट राइट चैतन्य? वी हैव डिस्कस्ड टिल नाउ. क्लियर? Yes. After that we will start Prime Minister. Prime Minister appointments. सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि Prime Minister we will start here. Prime Minister appointment कैसे होती है उनकी composition. Prime Minister की appointment होती है through Lok Sabha elections. ठीक है? लोकसभा इलेक्शंस, इन द लोकसभा इलेक्शंस विच एवर पॉलिटिकल पार्टी गेट्स विद द मैक्सिमम नंबर ऑफ वोट्स, विच एवर पॉलिटिकल पार्टी विन विद द मैक्सिमम नंबर ऑफ वोट्स, लीडर ऑफ दैट पार्टी इज इनवाइटेड बाय प्रेसिडेंट टू बिकम प्राइम मिनिस्टर. ठीक है? यानी कि लोकसभा इलेक्शंस में फॉर एग्जाम्पल इस बार जैसे बीजेपी है ना, बीजेपी को सबसे ज्यादा सीट्स मिली 303. कौन से इलेक्शंस में? 2019 के इलेक्शंस में. लोकसभा इलेक्शंस में बीजेपी को सबसे मैक्सिमम सीट्स मिली. क्लियर? तो लोकसभा के इलेक्शंस में जिस पार्टी को सबसे मैक्सिमम नंबर ऑफ सीट्स यानी कि 303 एमपीज, सीट्स का मतलब इनके एमपीज, ठीक है, जिस पार्टी को सबसे ज्यादा सीट्स मिलती हैं जो जीतती है उस पार्टी के लीडर को प्रेसिडेंट इन्वाइट करते हैं क्या बनने के लिए? प्राइम मिनिस्टर. ठीक है? तो इस तरह से प्राइम मिनिस्टर जो है उनको अपॉइंट किया जाता है. हु कैन अपॉइंट? प्रेसिडेंट अपॉइंट द प्राइम मिनिस्टर. क्लियर? तो अल्टीमेटली जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो पहले एमपी ही है, वो 543 में से एक पर्सन है, वो एमपी ही, लेकिन वो अपनी पार्टी के लीडर हैं, इसलिए उनको बुलाया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा क्या करने के लिए? इलेक्शंस जो है वो प्राइम मिनिस्टर बनने के. और उसके बाद जो प्राइम मिनिस्टर क्या करते हैं, बाकी मिनिस्टर्स की लिस्ट प्रिपेयर करते हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर. उसको क्या बोलते हैं? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर. Yeah. So next time is over now. I'm going to end beta that we will discuss tomorrow. If you have any doubt and